الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا وشفيعنا أبي القاسم وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا صلوات بإذنه خدا عند عالم قرآن مجید میں جناب عیسیٰ کی گفتگو نقل فرما رہا ہے. جناب عیسیٰ وقت ولادت فرما رہے ہیں کہ میرے اوپر پروردگار کا سلام ہے جس دن میں پیدا ہوا, جس دن مجھے موت آئے گی, اور جس دن میں دوبارہ زندہ کیا جاؤں گا یعنی قیامت کے دن. سلسلہ کلام ذہن عالی میں ہوگا. ہمارے آپ کے درمیان گفتگو کا موضوع ہے اس وقت فی الحال السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ, سلام ہو آپ پر اے ابراہیم خلیل اللہ کے وارث. بات جناب ابراہیم کے امتحانوں تک آئی اور اس کے بعد بات اس عظیم قربانی تک آئی جو جناب ابراہیم نے حکم خدا سے اللہ کی بارگاہ میں پیش کی. لیکن اللہ کی مشیت میں یہ گزرا کہ اس وقت فدیہ بھیج دیا جائے اور بعد میں اس نسل میں ذبح عظیم ہوگا. عزیزان گرامی, پوری تاریخ اسلام میں جناب ابراہیم کا یہ واقعہ اکیلا واقعہ ہے جس کی یاد تمام مسلمان ساری دنیا میں مناتے ہیں. میں کل اس بات کو آپ کی خدمت میں عرض کر چکا ہوں. میں صرف ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا کوئی دنیا میں انصاف پسند اس بات کو پسند کرے گا کہ ڈسکریمنیشن برتا جائے, تفریق برتی جائے دو ایک سے معاملوں میں, ایک سے دو معاملوں میں ایک کے لیے نظریہ کچھ ہو اور دوسرے کے لیے کچھ ہو؟ تفریق برتنا, ڈسکریمنیشن کرنا اخلاقی جرائم میں سے ایک چیز ہے. اللہ نے فرزند ابراہیم کے اس واقعے کی یاد منانے کا حکم دیا ہے جس میں نبی زادہ چھری تک پہنچا تھا, چھری چلی نہیں تھی. تو اگر نبی زادہ چھری تک پہنچ جائے تو واقعے کی یاد منانا واجب ہے. آج کی مجلس پر میں خصوصی توجہ چاہتا ہوں. ویسے تو ماشاءاللہ آپ متوجہ ہیں ہر مجلس میں اور میں شکر گزار ہوں آپ کی توجہ کا, لیکن آج میں چاہتا ہوں کہ مخصوص توجہ فرمائیں آپ, اس لیے کہ ہمارا بیان روز اسلامیات کے کسی نہ کسی مسئلے کے اوپر ہوتا ہے, لیکن آج اس مسئلے پر رہے گا جو ہر وقت ہمیں درپیش ہے.
آج بیان اس مسئلے پر گھومے گا جو ہر وقت ہمیں درپیش ہے. ہم یاد قربانی حسین مناتے ہیں اور اس کے لیے یہ سوال اٹھتا ہے کہ یہ عمل کیا اسلامی ہے؟ اور کچھ لوگوں کو اسلام نہیں یاد آتا مگر صرف محرم میں. سال بھر کوئی کسی عالم کے پاس یہ پوچھنے نہیں جاتا کہ حضور یہ تجارت کروں جائز ہے؟ کوئی کھاتے وقت یہ نہیں پوچھتا یہ کھاؤں جائز ہے؟ کوئی دیکھتے وقت یہ نہیں پوچھتا یہ دیکھوں جائز ہے؟ کوئی سنتے وقت یہ نہیں پوچھتا یہ سنوں جائز ہے؟ جب ٹی وی کھلتا ہے تو کتاب شریعت بند ہو جاتی ہے. جب محرم آتا ہے تو کتاب شریعت کھل جاتی ہے. کیوں جناب یہ ماتم جائز ہے کہ نہیں؟ کیوں جناب یہ مجلس جائز ہے کہ نہیں؟ کیوں جناب یہ علم جائز ہے کہ نہیں؟ کیوں جناب یہ ذوالجناح جائز ہے کہ نہیں؟ کیوں یہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ ایک گروہ وہ ہے جو قرآن بغل میں لیے گھوم رہا ہے. یہ محرم قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ یہ مجلسیں قرآن میں کہاں لکھی ہیں؟ یہ ماتم قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ یہ سینہ زنی قرآن میں کہاں لکھی ہے؟ یہ ذوالجناح قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ یہ حصہ قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ یہ عزاداری قرآن میں کہاں لکھی ہے؟ ان کو اس قدر قرآن کا خیال ہے کیسے قرآن کے فدائی، قرآن کے چاہنے والے، قرآن پہ جان عزیز قربان کر دینے والے، سر منہ قرآن سے تجاوز نہ کرنے والے. منہ لال کیے نتنے بھلائے چلے آ رہے ہیں. مولانا محرم قرآن میں کہا لکھا؟ کیسی بات ہے، کیسی باتیں ہیں. فکرے بیمار کا علاج کیجئے. قرآن میں کہاں لکھا ہے؟ ہم آپ کو بتائیں گے آج قرآن میں کہاں لکھا ہے. قرآن پڑھ کے آئے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ اس دعوے میں جان نہیں ہے، اس لیے کہ جو آستینیں الٹ الٹ کے پوچھتے ہیں قرآن میں کہاں لکھا ہے، جو لکھا ہے کیا اس پر عمل ہے؟ قرآن میں صاف صاف لکھا ہے کہ جھوٹ نہ بولو. کیا خدا نہ خواستہ مسلمانوں میں کوئی ایسا تو نہیں جو کبھی جھوٹ بولا ہو زندگی میں؟ قرآن میں صاف لکھا ہے نماز پڑھو. کبھی کوئی ایسا تو نہیں جس نے ایک وقت کی نماز چھوڑی ہو؟ قرآن میں صاف لکھا ہے غیبت نہ کرو. خدا نہ خواستہ ہمارے معاشرے میں کبھی آپ کی نظر سے ایسا کوئی گزرا تو نہیں جو غیبت کرتا ہو؟ ہم تو جو لکھا ہے اس کو مانتے نہیں، جو نہیں لکھا ہے اس کو پوچھتے ہو؟ اچھا قرآن میں کبھی کسی نے نہ پوچھا مسجد میں ہم نے نہ دیکھا کہ لڑائی ہو رہی ہو سویرے مولوی صاحب کی جان کو آئے ہوئے ہو؟ قرآن میں کہاں لکھا ہے کہ سویرے کی نماز دو رکعت ہے؟ بتائیے. اب آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں محرم قرآن میں کہاں لکھا ہے. بتاتے ہیں،
हम आपको बताएंगे मुहर्रम कुरान में क्या लिखा है। देखिए सुनिए, वो सा सूरा निकालिए जिसमें लिखा है सुबह की 2 रकत है, मगरिब की 3 रकत है, जोहर असर और 1 रकत है, और सिगरेट पीने से रोजा टूटता है उसके आगे वाली आयत में है, और लिबास एहराम 2 कपड़ों में होता है, एक लपेटा जाता है, एक ओढ़ा जाता है, उसी के आगे मुहर्रम भी लिखा है। उसी के आगे मुहर्रम लिखा है, वो वाला सूरा निकालिए। उनका जी ऐसा तो कोई सूरा कुरान में नहीं है जैसा आप कह रहे हैं। तो रमजान में नमाज के बाद हज में क्यों झगड़ा नहीं किया आपने? भाई उस वक्त ये क्यों नहीं कहा कुरान में कहा लिखा है? कहा साहब उस पर तो अमल रसूल कायम है, तो अहले बैत के लिए अमल रसूल नजर नहीं आया? तवज्जो चाहता हूं अजीजाने गिरामी, इसको सुनिए, ये खिताबत नहीं है, इसको खिताबत कह के हल्का ना कीजिएगा बयान को। कुरान किसका कलाम है ये समझिए, कुरान किसका कलाम है? अल्लाह का। अल्लाह सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा जो होता है वो पूरी फाइल नहीं लिखता है। किसी मुल्क का बादशाह, किसी ममलकत का शायख, किसी मुल्क का सदर या वजीर आजम पूरी डिटेल्स नहीं लिखता है। कोई भी प्रोजेक्ट है उसके ऊपर यस या नो में उसका अप्रूवल होता है, बाकी डिटेल जो है यह पूरा सेक्रेटेरियट, पूरा ऑफिस, पूरे सिविल सर्वेंट्स ये सब काहे के लिए रखे जाते हैं? लंबी लंबी तनख्वाहें, तमाम प्रिविलेजेस, तमाम इंतजाम, कार और घर और मुलाजिम और नौकर और चाकर सब मिलावा, ये काहे के लिए होते हैं? ये सब इसीलिए होते हैं कि सारे मामला जो हैं ये उसको देखते हैं, ये उसी की तनख्वाह पाते हैं। अब जो सबसे बड़ा होता है फाइल पर एक उसका अप्रूवल होता है खाली, ये मोटी मोटी फाइलें हैं, मगर सबसे बड़े का अप्रूवल एक जुमले में है। मिजाज कुरान समझिए, नमाज पूरा एक प्रोजेक्ट है, नमाज पूरा एक प्रोजेक्ट है। कई तरह की नमाजें हैं, पंचगाना नमाजें हैं, उसमें भी रकतों की तादाद में फर्क है, ईदाइन की नमाजें हैं, जुमे की नमाज है, आयात की नमाज है, सूरज ग्रहण चांद ग्रहण वगैरह की जो होती है आयात की कहलाती है, और मैयत की नमाज है, वालदैन के इसाले जवाब की नमाजें हैं, उजरत पर पढ़ी जाने वाली नमाजें हैं, हर एक के कायदे हैं, कानून है, उसूल है। फिर बीमार की नमाज है, मुसाफिर की नमाज है, हैं, हर एक के कायदे कानून सब हैं। औरतें जिनकी गोद में छोटे बच्चे हों उनकी नमाजों के काम है, समझे आप, जिनके पास कपड़े पाक ना हो उनकी नमाजों के अहकाम है, पूरा समझिए किताबु सलात है, बहुत लंबा चैप्टर है, हैं? कुरान में सिर्फ एक जुमले में अप्रूवल है अकीमु सलात। सारे डिटेल जो है वो कहां तय होंगे? हदीसों के जरिए। सारे डिटेल जो है नमाज के वो हदीसों के लिए तय होंगे। अब नमाज के फाइल पर सबसे बड़े का अप्रूवल है, रोजा है, कौन रखेगा कौन नहीं रखेगा, जो बीमार होगा उसके लिए क्या है, जो मतलब अभी बीमार हो गया रमजान में या साल भर से बीमार चला रहा है उसके लिए क्या अहकाम है,
जो बेचारा इस काबिल ही नहीं रह गया कि रोजा रख सके अपनी किसी मुस्तकिल बीमारी की वजह से, उसके लिए क्या अहकाम इशारा है? जो बच्चे जिनकी औरतों की गोद में छोटे बच्चे हैं, अगर वो रोजे रखें तो वो बच्चों को दूध नहीं पिला सकती, उनके लिए क्या मसाइल हैं? जिनकी आज चंद दिन में विलादत होने वाली है, उनको रमजान में नुकसान होने का अंदेशा, उनके लिए क्या मसाइल हैं? पूरे रोजे के भी कौन सी चीजें रोजा तोड़ती हैं, कौन सी चीजें रोजे में जायज हैं? रोजे में किस पर सफर किया जाए तो रोजा सलामत रहेगा, रोजे में कब सफर किया जाए तो रोजा टूट जाएगा, ये पूरा प्रोजेक्ट है रोजे का है? कुछ डिटेल कुरान में नहीं है। अप्रूवल मौजूद है रोजे के फाइल पर अल्लाह का, या अय्युहल लजीना आमनू कुतिब अलैकुमुस सलाम सियाम, ऐ ईमान वालों तुम पर रोजे लिख दिए गए, कमा कुतिब अलैल लजीना मिन कब्लिकुम, जैसे तुम्हारे पहले वालों पर लिखे गए थे, बस इतना सा है। हज की इतनी मोटी फाइल है। इस्तेदात के क्या माने हैं, मुस्तकी कौन है, क्या डिफिनेशन है इस्तेदात की, फिर कौन जाएगा, किन हालात में हज वाजिब होता है, कहां से हज शुरू किया जाएगा, इहराम कहां पर बांधा जाएगा, पहले उमरा होगा कि पहले हज होगा, मीकात क्या चीज है, औरतें कैसा इहराम बांधेंगी, मर्द कैसा इहराम बांधेंगे, इहराम में क्या क्या चीजें हराम हो जाती हैं, फिर ये कैसे कैसे हलाल होना शुरू होंगी, अरफात किधर है, मीना किधर है, मशर किधर है, कहां दिन में ठहरेंगे, कहां रात में ठहरेंगे, कहां शब बसरी होगी, सारे कायदे कानून है कि नहीं है? अप्रूवल है फाइल पर, लिल्लाह लन्ना से हिज्जुल बैत मन इस्तताह इलैहि सबीला, अल्लाह की तरफ से इंसानों पर हज बैतुल्लाह फर्ज है, जिनमें इस्तेदात हो, जिनकी हैसियत हो ऐसी की जा सके, उन पर फर्ज है, बस इतना आर्डर है। इसके बाद सारी डिटेल्स जो है वो सब हदीसें हैं। ये मुहर्रम के लिए बड़ी जिद है कि कुरान में कहां है, आइए मुहर्रम के फाइल पर भी बड़े का अप्रूवल है। नमाज के फाइल पर मैंने अप्रूवल दिखाया, रोजे के फाइल पर दिखाया, हज के फाइल पर दिखाया, अब आइए मुहर्रम के फाइल पर भी देखिए। मुहर्रम का इतना मोटा फाइल है, कैसे मुहर्रम होगा, कैसे मातम होगा, कैसे रोया जाएगा, कैसे इस्ता बटेगा, सब कुछ है, अप्रूवल मौजूद है। कुल असलकुम अलैहि अजरन इल्लल मवद्दत फिल कुरबा, मोहब्बत अहले बैत चाहता हूं। अब मोहब्बत के उसूल पर मुहर्रम को परख लीजिए, जिससे मोहब्बत होती है उसके खुशी में क्या होता है, उसके गम में क्या होता है, परख लीजिए। बाखुशू ये मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंदतर सलवार, लिखा है तो कुरान में पढ़िए कहां लिखा है। कुरान में अहले बैत से मोहब्बत का हुक्म दिया गया है, मोहब्बत की फितरत मालूम है, सारी दुनिया को मोहब्बत की फितरत मालूम है, इसलिए कि हर आदमी किसी ना किसी से, औलाद से, बेटे से, भाई से, बाप से, खानदान वालों से मोहब्बत करता है, मोहब्बत के उसूल मालूम है। अब एक छोटे छोटे एक दो बातें सुन लीजिए। मोहब्बत का एक सीधा सीधा उसूल यह है कि जिससे मोहब्बत होती है, जो हमारा अजीज होता है, हमारा करीबी होता है, जब वो मर जाता है तो शादी रोक दी जाती है। सारे इंतजाम हो गए थे, कार्ड छप गए थे, हिस्सा सब सौदे आ गए थे, जो इंतजाम दावत के होते हैं, खाने के होते हैं, सारा सब मुकम्मल हो गया था। और हमको भी दावत दी गई थी कि आइएगा, देखिए जरूर ताल्लुकात ऐसे, आप ना आइएगा तो हमेशा के ताल्लुकात खत्म हो जाएंगे। तो भाई हम आए वहां से इसलिए कि हम भी मोहब्बत ही में आए के दोस्त के घर शादी है आए। यहां जो आए तो देखा सन्नाटा बिल्कुल पड़ा हुआ है, लग ही नहीं रहा है शादी का घर है। हम तो समझते थे सब झंडियां लगी होंगी, सब इंतजाम होगा, बच्चे खेल रहे होंगे, उनके अजीज आ रहे होंगे, घर के ऊपर एक हुजूम होगा, और हमको दूरी से देख के लोग कहेंगे आ गए आ गए आ गए, तो
हम इस तबक्कों में आ रहे थे, वहां एकदम सन्नाटा, इधर उधर देख रहे हैं, दरवाजे पर आए, आवाज थी, वो निकले सर झुकाए हुए, अरे भाई खैरियत? अरे कहने लगे साहब कहां खैरियत, आपको टेलीफोन हमने किया था, आप निकल चुके थे लखनऊ से। अरे क्या हुआ खैरियत तो बताइए। अरे कहने लगे भाई वो उनके सगे मामू अचानक हार्ट फेल हो गया लंदन में, कराची में नहीं हुआ कुछ, कराची में कुछ नहीं हुआ, सगे मामू लड़के के वो लंदन में रहते थे, सगे मामू थे मगर है, वो वहां से टेलीफोन आ गया कि वो 4 बजे तक अच्छे खासे थे, वो अचानक बस 4:30 बजे एकाएक ही बातें करते करते बस वो कोलैप्स कर गए, हो अस्पताल में गए तो उन्होंने कहा कि इनको तुम्हारे देर हो गई। अब बताइए क्या करें मौलाना, क्या करें बताइए, सब ये देखिए कार्ड जी छपे हुए सब हर जगह, जहां तक इत्तिला दे सकते थी आपको भी टेलीफोन किया, मगर आपके घर से इत्तिला मिली वो रवाना हो गए, क्या करते, ये होता है दुनिया में या नहीं होता, आप इंसाफ से बताइए, आपने ऐसे वाकये जिंदगी में देखे हैं क्या, मौलाना से पूछ के मुलतवी की? उनका किस दिल से शरीक होंगे, उसकी माँ कैसे शरीक होगी, उसका सगा भाई मर गया, नहीं हुई शादी, हुजूर आ गए हैं आप तो बस अब एक ईसाले सवाब की मजलिस पढ़ दीजिए, ये कर दीजिए, हो गए ईसाले सवाब की मजलिस पढ़वा के चले आए। अब 6 महीने बाद उस लड़के की फी शादी की डेट तय हुई, फिर टेलीफोन पर टेलीफोन, अदरदाब आपके बगैर नहीं होगी, आपको आना पड़ेगा, आना पड़ेगा, आना पड़ेगा। खैर साहब ताल्लुकात ऐसे थे कि फिर आए, अब की जो आए तो जब हमारी टैक्सी उधर से घूम रही थी बिल्कुल आपके घर से 25 गज उधर, तो एक घर से मैयत निकल रही थी, एक घर से मैयत निकल रही थी, बल्कि उससे गाड़ी रुकी भी और उसके बाद फिर घूमी, हमने कहा लो अब की फिर हमारा आना बेकार हुआ, इनकी यहां फिर शादी मुलतवी हुई, आपके दरवाजे पर जो पहुंचे तो आपके दरवाजे पहुंचे तो शादी के सारे इंतजाम मौजूद, अब की हमारा मुंह उतरा हुआ था, उनका मौलाना खैरियत क्या बात है, मैंने कहा क्या शादी होगी, कहने लगे हाँ क्यों नहीं होगी, मैंने कहा कोई उधर मर गए हैं, कहेंगे उनसे हमसे मतलब नहीं, वो कोई और है हमसे नहीं मतलब, कोई अभी 6 महीने पहले लंदन में मर गए थे तो आपकी शादी मुलतवी हो गई, और आपके घर से 25 गज दूर मर गए तो शादी हो रही है, उनका पुत्र अपने सगे अजीज थे इसलिए मुलतवी हुई थी, यह गैर है इनसे हमसे ताल्लुक नहीं, मालूमा खुशी हमेशा उस वक्त मुलतवी होती है जब कोई अपना मरे, और जब पराया मरे तो नहीं मुलतवी होती, ये मुहर्रम जो 2 महीने 8 दिन ठहरता है ये बताता है मोहम्मद का अपना कौन है पराया कौन है, ¡Gracias!
कहां है, या ऐसे कहते हैं कुरान में कहां है, अल्लाह हू अकबर, कुरान में कहां है, या कुरान में कहां है। अरे कुरान तो बड़ी चीज है, आप में क्या क्या है क्या क्या नहीं आपको पता है? किसी का पता बता रहे थे, उनका वो जिनके बाल काले हैं, नाक ऐसी है, आंखें ऐसी हैं, रंग ऐसा है, कुछ चीजें ऐसी हैं कि जो आदमी को देख के पता लग जाता है, बालों का रंग, चेहरे का रंग, कद-ओ-कामत, कोई खास निशान चेहरे पर है, कोई खास अलामत है उनका। ये अच्छा, ये तो हो गया, ये तो हर एक को दिखाई देता है। अब उसके बाद वो साहब चाय पीने बैठे, हमारी चाय में शकर न डालिएगा। तो क्यों? नहीं, मैं डायबिटिक हूं, मुझे शकर आती है। देखें कैसी आती है, देखें जरा। बड़े दाने की शकर आती है कि छोटे दाने की आती है, उजली शकर आती है कि मैली आती है, और हो सकता है कि गुड़ आता हो, कह ऊंचा होने के लिए कह रहा हूं शकर आती है। क्या भरोसा कि ना आती हो शकर, मैं सोसाइटी में ऊंचे होने के लिए कह रहे हैं शकर आती है, हो सकता है गुड़ आता हो। कहेंगे मैं उबाला खाता हूं, मुझे ये चिकना नहीं पकाइएगा, ये नहीं खाऊंगा मैं। खैरियत क्या बात है, नहीं वो बेड कोलेस्ट्रॉल में बहुत है, खून में चिकनाई बहुत है, दिखाइए जरा। देसी घी है कि डालडा वनस्पति है? हम भी देखें, ये मेरा सब्जेक्ट नहीं है, मगर ये के जो इनका सब्जेक्ट है वो बताते हैं, वो सही बताते होंगे कि आदमी की बॉडी में पूरे मिनरल्स हैं, यानी इसमें सोना भी है, चांदी भी है, कॉपर भी है, आयरन भी है, समझे, सारी चीजें जो है वो आदमी की बॉडी में मौजूद है, नमक भी है, शक्कर भी है, चिकनाई भी है। मैंने कहा ना मेरा ये सब्जेक्ट नहीं है, मैं इसके लिए कुछ नहीं पढ़े हुए हूं, मगर ये कि यह है ये मामला कि आदमी की बॉडी में सारे मिनरल्स हैं। मगर क्या आपने देखे हैं सब? तो सारे मिनरल्स आदमी की बॉडी में है, हमें दिखाइए अपनी बॉडी का, सोना दिखाइए कितना है, कितना है, कीमती है, बहुत महंगा है, चांदी कितनी है आपकी बॉडी में, देखें, समझे। लेकिन हमें कुछ नहीं मालूम सिवाय इसके, कुछ बातें चेहरे की मालूम है जो बता देंगे, वो काले से हैं, वो गोरे से हैं, उनकी आंखें बड़ी बड़ी हैं या छोटी छोटी हैं, उनके बाल सफेद हैं या काले हैं, या खिचड़ी बाल हैं, या मसलन जैसे, वो कुछ बातें तो बता देंगे, बाकी जो है वो हमें नहीं दिखाई देगा, मगर पैथोलॉजिस्ट की आंख जो है वो देख के बता देगी कि बॉडी में क्या है क्या नहीं है, क्या कम है क्या ज्यादा है, क्या प्रॉब्लम है, पैथोलॉजिस्ट की आंख देख के बता देगी। वैसे कुरान में क्या क्या है, जब आप अपनी बॉडी को नहीं देख पाते तो कुरान में क्या देखेंगे, आप नहीं देख पाएंगे, मगर मासूम की आंख देख के बता देगी कि कुरान में क्या है। कुरान ने कह दिया कि ला रद्दिन वला याबिसिन इल्ला फी किताबे मुबीन, कोई खुशकोतर ऐसा नहीं है जो किताबे मुबीन में ना हो, तो फिर ये मजलिस के हिस्से की तर चाहे और खुश शीरमाल ये कैसे नहीं होगी कुरान। क्यों अजीजाने गिरामी, जब इस्माइल की गले से छुरी आके पलट जाए तो सारे आलम इस्लाम को याद वाजिब है, और जब मोहम्मद का नवासा शहीद हो जाए तो याद हराम है, इसका फलसफा क्या है? अब आइए मेरे साथ चलिए, मेरे साथ चलिए, मैं आपको सुनाऊंगा। हज को चलना है, चलिएगा हज को?
कल मैंने आपको मसाज में करबला घुमा दी, आइए चलिए आज मक्के चलिए मेरे साथ, चलते हैं चलिए उमरा नहीं हज करवाएंगे, चलिए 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 हमारे साथ चलिए। उनका जी हम तैयार हैं मौलाना, चलिए चले। पासपोर्ट बनवा लिया है का? पासपोर्ट कैसा पासपोर्ट कैसा? मैंने कहा जाइए कैसे? कहने कुरान है। कुरान है। मैंने कहा ये नहीं काम आएगा, पासपोर्ट बनवाइए। काम सियाहत को नहीं जा रहे हैं, हज को जा रहे हैं। हज को जाइए या उमरे को जाइए, बगैर पासपोर्ट के एंटर नहीं होने दिए जाएंगे। तो एक मुल्क तो बगैर पासपोर्ट के एंटर नहीं होने देता। कुरान खाली काफी नहीं है जब तक पासपोर्ट ना हो। हम जन्नत में एंट्री के लिए क्या खाली कुरान से चले जाओगे बगैर पासपोर्ट के? तो उनका जन्नत का पासपोर्ट क्या है? इतने भोले, दुनिया का पासपोर्ट मालूम है, जन्नत का नहीं मालूम। नहीं मालूम है तो हदीस रसूल पढ़ो, हुब्बु अलीन जवाज़ुन लिल जन्ना। ये 1400 बरस पुरानी हदीस है, हुब्बु अलीन जवाज़ुन लिल जन्ना। अली की मोहब्बत जन्नत में जाने का इजाजत नामा। जब दुनिया में पासपोर्ट इजाद हुआ तो उसका नाम भी अरबी में जवाज ही रखा गया। मेरे सामने मेरे बहुत से ऐसे दोस्त बैठे हुए हैं जो बरसों अरब मुल्कों में रह चुके हैं, फ्लुएंटली अरबी बोलते हैं। आज की पूछिए जवाज कहते हैं कि नहीं कहते? पासपोर्ट का नाम ही जवाज है। तो अगर आज की असली लैंग्वेज में हम ट्रांसलेशन करें हुजूर की हदीस का, हुब्बु अली जवाजुन लिल जन्ना, तो यही ट्रांसलेशन होगा, अली की मोहब्बत जन्नत का पासपोर्ट। बगैर पासपोर्ट के जन्नत में एंट्री नहीं होगी। बन गया पासपोर्ट, अब चले जाएंगे? उनका नहीं, अभी नहीं जाएंगे, वीजा तो लीजिए। उनका वीजा क्या होता है? कहा जिस मुल्क में आप जाना चाहते हैं उसका एक नुमाइंदा यहाँ रहता है, उसके पास जाइए, जब वो इजाजत दे जब जाइएगा। मोहब्बत जन्नत का पासपोर्ट जरूर है, मगर हर जमाने में जन्नत का एक नुमाइंदा यहां रहता है, जब तक वो वीजा ना दे दे। चलिए मक्के चलिए,
अब वहां चले तो क्या हुआ साहब, उनका ये मीकात है, क्या करें यहां से। देखिए याद है कुर्बानी है, इस्माइल है और इब्राहिम और इस्माइल की कुर्बानी की याद। तो यहां ये कपड़े उतारिए, क्या मतलब का एहराम बंधेगा, क्या बंधेगा का बगैर सिले कपड़े, बगैर सिले कपड़े एक चादर बंधेगी और बंधेगी भी इस तरह कि उसमें गिरा नहीं लगेगी। वो तो खुदा सलामत रखे बेल्ट को, खुदा सलामत रखे। हाँ वो जैसे लुंगी में गिरा लगती है, वो गिरा लगाना जायज नहीं है, ये आप सबको मालूम होगा जो हज को जा चुके हैं, समझे आप। और एक चादर ओढ़िए, अब शाहो गदा बराबर हो गए, इसलिए कि लिबास के फर्क से पहचाना जाता है। ये कोई मौलाना तशरीफ ला रहे हैं, कैसे पहचाना आपने मौलाना है का लिबास से। ये कोई बड़े अफसर मालूम होते हैं, कैसे पहचाना आपने लिबास से। ये कोई बड़े रईस मालूम होते हैं, कैसे पहचाना आपने लिबास से। ये बादशाह लगता है कहीं का, कैसे पहचाना लिबास से। तो मालूम हुआ कि लिबासों के जरिए इंसानों ने एक दूसरे के दरमियान तफरीक कर ली है। ये ताजे शाही, ये कबाए शाही, ये असाए शाही, रेड ऑफ एम्पायर, ये सब चीजें क्या थी पुराने जमाने से। ये तफरीक के जराए हैं ताकि मालूम हो कि आम आदमी कौन है, खास आदमी कौन है। ये चीजें वीआईपीस की निशानदेही करती हैं। तो जनाब जो कुलाह पहने उसमें कलगी लगी हुई है तो मालूम है किसी मुल्क का नवाब है, कहीं का इलाके का रईस है। ताज पहने बैठा है तो ताज जो है वो इसका इस बात का इजहार करता है कि ये मलिक है, सुल्तान है कहीं का। तो ये तमाम बातें होती है, इसी तरह लिबासों में फर्क होता है। अब अल्लाह के दरबार में आ रहे हो तो फर्क मिटा के आओ। तुमने लिबासों के जरिए छोटे बड़े के फर्क को पैदा किया, हमारी सरकार में आ रहे हो तो छोटे बड़े के फर्क को मिटा के आओ। देखिए मजहब की स्पिरिट को समझिए क्या है, मजहब की स्पिरिट क्या है। नमाज में सवाब है बहुत बड़ा, नमाज क्या है, अल्लाह मोहताज नहीं है सजदे का, मगर नमाज गुरूर शिकन है, इंसान का मगरूर सर झुकता है। तो गुरूर को तोड़ने वाली ताकत का नाम है नमाज। और आप सब जानते हैं जितने यहां बैठे हैं कि नमाज में सवाब है मगर जमात से पढ़ने में ज्यादा सवाब है। इसमें कोई शक किसी मुसलमान को नहीं है कि नमाज पढ़ने में सवाब है मगर जमात की नमाज का सवाब ज्यादा है। क्यों ज्यादा है, इसकी यह भी वजह हो सकती है कि गुरूर नमाज में भी टूटता है मगर जमात में चकनाचूर होता है, इसलिए कि नमाज में खाली सर झुकता है, जमात में हमारा सर किसी के पैरों के पास झुकता है। यह नमाज, रोजा, रोजा भी एहसास दिलाता है कोई हमसे बड़ा है। हर आदमी से आप यहां इस मजमे में आप 25 आदमियों से इंटरव्यू ले लीजिए कि आपका सवेरे क्या प्रोग्राम होता है। कोई साहब तो कहते हैं मैं सवेरे उठ के मरना जैसे ही आंख खुलती है पहले मैं सिगरेट सुलगाता हूं, जब एक सिगरेट पी लेता हूं तो मेरे होशबाज दुरुस्त होते हैं, फिर उठता हूं। फिर दूसरे ने कहा जनाब मुझे तो बैटरी चाहिए पहले, इसके बगैर मुझसे नहीं उठा जाता। किसी साहब ने कहा मैं जनाब चाय वाय का सिगरेट का कायल नहीं हूं, मैं 8 बजे फ्रूट जूस एक गिलास मैंने पिया और बस मैं निकल गया।
किसी साहब को 9 बजे नाश्ता चाहिए, कोई साहब 2 स्लाइस सेक के खा लेते हैं बसर कर लेते हैं, किसी साहब को पराठा नोश करने का शौक है, वो भी तले हुए अंडे के साथ हो तो बेहतर। मतलब हर एक का कोई ना कोई प्रोग्राम आपको अलग अलग मिलेगा। और इधर रमजान आया, सारे प्रोग्राम कैंसिल, आप कोई हो, कोई हो, आप नवाब हो, सेठ हो, ना तोस ना अंडा, कुछ नहीं, ना सिगरेट, ना चाय, ना तोस, ना अंडा, ना फ्रूट जूस, ना 8 बजे, ना 7 बजे, ना 9 बजे, ना 6 बजे, उसके हुक्म पर चलो। देखा हमने, यह है दीन, ये एहसास दिलाता है कोई हमसे बड़ा है जो हमारे सारे प्रोग्राम कैंसिल कर देता है अपनी मर्जी, हमारी सारी आदतें, हमारे सारे अकड़फू निकल जाती है। सुबह चाय ना मिली तो बीवी को खाए जा रहे हैं, अब रमजान 8 महीना बहने खाएगा जी। तो यह है, तो आप क्या चाहते हैं, ना उधर मिले ना इधर मिले, बल्ला किसी तरह। जनाब हज भी है, आप कोई हैं, सब कपड़े उतारो, आए ना कि अगर मजबूरी वाली लगी है कि आंखें कमजोर हैं तो लगाए रहो, लेकिन अगर वो $700 वाली लगी है सुनहरी, वो ऐनक उतारना पड़ेगी, पूछिए आप उलमा से मसला। वो आंखों की कमजोरी वाली अगर ऐनक है ये वाली जैसे मैं लगाए हूं तो ये तो चलेगी, इसलिए इसके बगैर हम दुआ नहीं पढ़ पाएंगे, रास्ता नहीं देख पाएंगे, लेकिन वो $700 वाले जो फ्रेम आता है ना अमरीकन, अगर बोसा लगा है जो इजहार दौलत कर रहा है उतारिए। अंगूठी 10-12-20 रुपए वाली अकीक की फिरोजे की पहने सवाब के लिए तो पहने रही है, लेकिन अगर आप डायमंड पहने हैं, याकूत पहने हैं, नीलम पहने हैं कि बार बार बातें करते में हाथ को यूं और चमक रहे हैं नग, मालूम हो अमीर कबीर हैं जी। हाँ, इसको $1 मिलियन का है ये उतारिए, आईना ना देखिए बनाने संवारने के लिए जी। अभी और सर मुंडे का भी देखे जाइए, ये है याद मनाने जा रहे हैं इस्माइल, इब्राहिम और इस्माइल की। मालूम हुआ कि जब हज में बुलाया गया तो सारे इम्तियाज खत्म करके बुलाया गया। बहुदुर दुनिया में 2 ही दरबार हैं जहां इम्तियाज खत्म होते हैं, या अल्लाह का दरबार है जहां शाह गदा का इम्तियाज मिटता है, या हुसैन का दरबार है जहां एक जगह सब बैठते हैं। दुनिया देखे ये दरबार हुसैन जहां बिना इम्तियाज लोग बैठे हैं, मालूम नहीं कौन अमीर है, कौन गरीब है, कौन पढ़ा लिखा है, कौन कम पढ़ा लिखा है, किसकी हैसियत क्या है, कौन एम्प्लाई है, कौन एम्प्लायर है, कुछ नहीं पता है। यहां रूह इस्लाम यहां समझ में आएगी, शाही दरबारों में नहीं समझ में आएगी, ये हुसैन का दरबार है जहां समझ में आएगी। और अजीदाने गिरामी, इसको दुनिया के दूसरे वाकयात से कंपेयर ना कीजिए। दुनिया में जलसे होते हैं, सेमिनार्स होते हैं, इज्तिमात होते हैं, उनमें बुलाए जाते हैं, कार्ड जाते हैं, कुर्सियां प्रोवाइड की जाती हैं, लोग नहीं आते। मजलिस हुसैन में एक ऐलान आम छपता है, फर्श बिछे ना बिछे, अगर मजमा ज्यादा हो गया मुंतजमीन ने दरिया कम मंगाई, लोग जमीन पर बैठ जाएंगे और जाके शिकवा नहीं करेंगे, कल फिर आएंगे। यह है हुसैन का दरबार। अजीदाने गिरामी, याद इब्राहिम और इस्माइल,
हज चार कैरेक्टर्स के गिर्द घूमता है। आप जाके हज में देख लीजिए, हज चार कैरेक्टर्स के गिर्द घूमता है। जनाबे इब्राहिम, जनाबे इस्माइल, जनाबे हाजरा, ये तीन अच्छे कैरेक्टर जो अल्लाह को पसंद हैं, और एक बुरा कैरेक्टर शैतान। आप हज में बताइए इसके अलावा है क्या? याद इब्राहिम में मकामे इब्राहिम पर नमाज पढ़ो, याद हाजरा में सही करो, याद इस्माइल में कुर्बानी दो, और शैतान से नफरत के लिए पत्थर मारो, पत्थर मारो। अब आप समझिए क्या शैतान इतना बेवकूफ है कि वहां पत्थर खाने के लिए बैठता है आन के? कहा नहीं, वो तो गायब हो गया, अभी पत्थर किसे मार रहे हैं? ये तो वही मसला है कि सांप निकल गया, लकीर पीटा करो। उनका तुम समझे नहीं इस्लाम की थ्योरी, जिसकी ताजीम मकसूद हो अगर वो न मिले तो किसी शय को निस्बत दे के ताजीम कर लो, जिसकी तौहीन मकसूद हो अगर वो न मिले। बोसा दिया जाता है वो इस्लाम जो पत्थरों से हटाता है इंसान को, वो पत्थर मक्के में चुमवाता है। इस्तिस्ला में हजरे अस्वद का मतलब उलमा से पूछिए क्या है, यानी तवाफ हो तो हजरे अस्वद का बोसा भी दो मक्के में। एक पत्थर है, एक पत्थर है काला पत्थर, हजर अस्वद, हजर माने पत्थर, अस्वद माने काला। हजर अस्वद का बोसा दीजिए और वहां वो जबरदस्त रेला होता है कि सब कॉन्टिनेंट के हाजियों के बस में नहीं है, और जाइएगा भी ना कभी, मैं नसीहत कर रहा हूं आपको, खास तौर से अब फाटी जो है वो तो इरादा ना करें। वहां सूडानियों बड़े तगड़े कौमों का राज होता है, जो जिनकी एवरेज हाइट 7 फीट की होती है वो वहां पर राजधानी उनकी है उस पॉइंट पर, समझे आप, एवरेज हाइट जिनकी 7 फीट होती है वो वहां बोसा लेते हैं मजे में। खैर, लेकिन हम गरीबों का भी अल्लाह ने ख्याल किया है, इसलिए कि हमसे छोटे छोटे भी आते हैं मलेशिया इंडोनेशिया से, हाँ? जो हज को जा चुके हैं उन्होंने देखा होगा हमसे छोटे छोटे भी आते हैं, तो उनका भी मतलब अल्लाह सबका है। अगर 7 फीट वालों का है तो 4 फीट वाले भी तो उसी ने बनाए तो उसके लिए अल्टरनेटिव रखा है इस्लाम ने, काय हजरे अस्वद का बोसा लो, और अगर भीड़ ज्यादा हो, तुम कमजोर हो, तुम्हें खतरा महसूस होता हो, तुम वहां तक नहीं जा पाते हो, तो देखो ऐसा करो कि हाथ से बोसा ले लिया करो, इशारे से चूम लिया करो। अच्छा, ये वो मसले हैं जो सारे इस्लाम में एक हैं, ये इख्तिलाफी नहीं है मुसलमानों के बीच में, इसको सारे मुसलमान सारी फिकहें यही मसला सब में है कि इस्तिस्ला में हजरे अस्वद अगर ना कर सके, यानी मुंह से ना बोसा ले सके तो इशारे से। इशारे से कैसे हो? क्या वो मैंने कल आपको सुनाया था ना कि बायां शाना तो उधर ही है, जब आप उसके महाजात में पहुंचिए यानी उसके सामने आइए तो हाथ उधर कीजिए हजरे अस्वद की तरफ, हाथ उधर कीजिए इस नियत से कि हम हजरे अस्वद की तरफ हाथ बढ़ा रहे हैं, और जब हाथ उधर हो जाए तो अपने ही हाथ की 3 उंगलियां चूम लीजिए,
देखिए ये शक्ल है, मेरी तरफ देखिए ये शक्ल है, इधर हाथ किया तो चूमा क्या अपने हाथ की तीन उंगलियां। अल्लाह ने क्या माना कि आपने हजर असवद चूमा, यानी इस्लाम में यह है कि जिसने निस्बत को चूमा उसने असल को चूमा। जिनको अलम के बोसे का फलसफा अभी समझ में नहीं आया है वो जरा इस पॉइंट पर गौर करें कि हमने हाथ बढ़ाया हजरे अस्वद की तरफ तो हमारे हाथ को निस्बत हुई उस मुकद्दस पत्थर की तरफ, फिर हमने उसी हाथ को चूम लिया तो अल्लाह ने यह मान लिया कि हमने हजरे अस्वद को चूम लिया। गौर किया आपने, तो अगर असल ना मिले तो नकल को चूमे। हमारा दिल चाहता है कि कुर्बानी हुसैन को बोसा दें, हमारा दिल चाहता है कि वफाए अब्बास को चूमे। कुर्बानी हुसैन कहां मिले जो चूमे, वफाए अब्बास कहां मिले जो चूमे। तो जिसने जरी को चूमा कुर्बानी हुसैन को चूमा, जिसने अलम को चूमा वफाए अब्बास को चूमा। बात वाजे हुई सरकार, बस आज मेरा वक्त तमाम हो रहा है, मगर ये मजमून मुझे पेश करना है। अब में मेरे खुद अंदाजे में गलती हो रही है, मैं ये समझता था कि आज इस सब्जेक्ट को मैं पढ़ दूंगा आपके सामने, मगर उसका 25% नहीं पढ़ पाया मैं, तब मजबूरी है कल पढ़ूंगा। जिंदगी रही तो जो इंपॉर्टेंट बातें मुझे कहना है तो कल कहूंगा, अभी नहीं कह पाया हूं, जिंदगी रही तो कल कहूंगा इंशाल्लाह। लेकिन आज एक बात आखिरी सुन लीजिए और मजलिस तमाम हो जाए, इसलिए वक्त तमाम हो रहा है, बस आखिरी बात। और वो ये कि लोग ये एतराज करते हैं बाजे कि ये सारी खिताबत आपकी और ये सारी मजमे की आपके वाह हुआ, ये सब तो खैर इस पर हमारा कोई असर नहीं है, मगर अल्लाह को ऐसे ही अगर प्यारा था हुसैन का मामला तो मुहर्रम को वाजिब क्यों ना कर दिया, जैसे हज को वाजिब कर दिया, झगड़ा ही ना रह जाता, झगड़ा ही ना रह जाता। जैसे कुरान में आयत भेज दी हज की, मुहर्रम की भेज देते, 10 दिन मान ना मान हरेक को करना पड़ता, क्या बना लेते। हुजूर आप मुहर्रम और हज का फर्क समझ लीजिए क्या है, जहां जहां हजरात हैं, इसलिए कि यह आमतौर से एक तबका है जो ये बात कहता है, तो उसके लिए सुनिए कि मुहर्रम और हज में फर्क क्या है, मुहर्रम की क्या नौइयत है, हज की क्या नौइयत है। मैं एक मिसाल दूंगा, देखिए मेरी मिसालों में खराबी होती है, मैं जिंदगी से मिसाल लेता हूं तो अक्सर जिंदगी में वो मिसालें मिल जाती हैं तो लोग समझते हैं हम पर पढ़ती है। मैं यहां नया आदमी हूं, अजनबी आदमी हूं, मुझे यहां के निजी मामलात, किसके किससे ताल्लुकात कैसे हैं, किसकी किससे क्या रिश्तेदारी है, या यहां के घरेलू किससे लोगों के, मुझे कुछ नहीं मालूम है। मैं 4-5 दिन पहले आया हूं, 4-5 दिन बाद चला जाऊंगा, मुझे यहां के मामलात में कोई भी, और जो मैं पढ़ रहा हूं मेरे पेश नजर कराची की कोई फैमिली या कोई खानदान नहीं है, मेरे पेश नजर 1400 बरस पहले का किस्सा है और जिंदगी से मिसाल उठाता हूं और सुनाता हूं। दो भाई थे, दोनों में आपस में झगड़ा हो गया, ताल्लुकात खत्म हो गए, आना जाना रिश्तेदारी अजीजदारी तर्क हो गई। अब एक उठा अपने लड़के की शादी करने के लिए, एक भाई उठा अपने लड़के की शादी करने के लिए, अब उसने सोचा सब आएंगे, पूरा खानदान आएगा, पूरी बिरादरी आएगी, इंडिया वाले रिश्तेदार भी आएंगे,
और ये भाई साहब लड़े बैठे हुए हैं, हम तो शादी में बिजी होंगे, जो आएगा वो उनके यहां जाएगा जरूर। अबे जो हमसे रिश्ता है वही उनसे रिश्ता है, जो हमा भाई है वो उनका ही भाई है, जो हमा भतीजा है वो उनका ही भतीजा है, जो हमा चचा है वो उनका भी चचा है, जो हमारी बहन है उनकी बहन है, जो हमारी भावज है वो उनकी भावज है। तो जो आएगा वो, ये तो मुमकिन नहीं उनके यहां न जाए। हम तो शादी में बिजी होंगे, खिलाएंगे भी हम ही, पिलाएंगे भी हम ही, रखेंगे भी हम ही, वो आराम से बैठे होंगे, वो अपनी सब कहेंगे, हम कह ना पाएंगे। सारा खानदान उन्हीं की वाहवा करके जाएगा, हमको सब गालियां देंगे कि ये तो बड़ी मुसीबत है, लड़के ही शादी भी करो, खानदान भर से मुखालिफत भी मोल लो। सोचता रहा ये अल्लाह क्या करूं क्या करूं, फिर आखिर में उसने सोचा कि हमारा इससे बेहतर ये है कि रोज की हाय हाय से भाई साहब ही से ना मेल कर लो। अरे भाई हैं, अच्छा है मेल कर लो। उसने दो एक अजीजों से और कहा जो उसके करीब थे कि मैं सोचता हूं चल के भाई साहब को बुला लूं। अरे उनका मियां जिंदाबाद सलामत रहो, वल्लाह ये हमारे दिल की आवाज है, और हम भी यही चाहते थे, हिम्मत नहीं पड़ रही थी तुमसे कहने की, अभी चलो नेक काम में देर नहीं करना चाहिए, हम भी चलते हैं साथ में। और साहब वो दो तीन अजीज उनको लिए हुए वहां पहुंच गए, हमारे भाई साहब अपने बैठे हुए थे अपने कमरे में, उनका भाई साहब आपके भतीजे की शादी है और मैं आपको लेने आया हूं, जब तक आप नहीं बैठेंगे निकाह नहीं होगा, वो पुरानी बातों पर खाक डालिए जो कुछ हुआ, अब चलिए आप वो सब बातें भूलिए। और ये अजरा देर तो भाई साहब ने थोड़ा उजर किया, उसके बाद वो फट पड़े जैसे खूब बादल बरसते हैं, वो फुला मौके पर मुझे नजरअंदाज किया गया, फुला मकाम पर यह हुआ, फुला की शादी में यह हरकत हुई, और फुला ने यह कहा, फुला ने कयामत जुती भी है। अच्छा वो जो साथ गए हैं वो ठंडी पानी की बाल्टियां भर भर के डाल रहे हैं, भाई इसमें तो हम गवाए, इसमें इनका कसूर नहीं, वो फुलां की शहजाद थी, वो फुलां की बीवी, वो उसकी हरकत थी, ये बेखबर थे बिल्कुल उससे, इनको तो बाद में मैंने बताया है। गलत ये कि वो सब खैर वो खूब घटा बरसी बरसी, उसके बाद मतलब साफ हुआ है? अब उसके बाद भाई साहब ने कहा कि अच्छा भाई, अच्छा ठीक है, मैं इंशाल्लाह देखो चला आऊंगा, मैं अब थोड़ा नरम पड़े, उनका मैं माफी मांगता हूं, मैं हाथ जोड़ता हूं, बस ये सब मौके हुए। अच्छा बुजुर्गों की रूहों का भी हवाला होता है ऐसे मौके पर, समझे आप, ऐसे मौकों पर बुजुर्गों की रूहों का भी रेफरेंस बहुत काम देता है। खैर वो सब भी हुआ, समझे आप, उसके बाद उन्होंने कहा अच्छा भाई मैं चलूंगा। अरे उनका भाई साहब चलूंगा क्या, बस आप चलिए, हम आपको लेने आए, वहां सब इंतजार में। खैर पहले तो उधर उन्होंने इनकार किया, भी जब ज्यादा इसरार हुआ तो उठ के खड़े हुए, अच्छा खड़े होके चलते चलते फिर अटके, कहीं मैं चला आऊंगा। अरे उनका नहीं चलिए, अब वो लिए हुए उनको चल रहे हैं, तीन चार उनको घेरे में लिए हुए चल रहे हैं, यहां तक के जब भाई के दरवाजे पहुंचे तो फिर रुके, कल क्या इस बार मैं ले जाऊं, मैं आ जाऊंगा। अरे उनका चलिए भाई साहब, अच्छा वो सब उनको लिए हुए घर के अंदर, अच्छा कोई गैर तो थे नहीं, थे तो भाई हैं, लिहाजा वो भावाज आ गई, उन्होंने कोई मजाक का जुमला कह दिया, मुंह में मिठाई की डली दे दी, भतीजियां आके गले से लग गई कि चाचा आपके बगैर अच्छा नहीं लग रहा था, उधर से भांजी दौड़ के आ गई, कह रहे मामू आ गए मामू आ गए, समझे आप, उधर बहन आ गई, उन्होंने कहा भैया तुम बस, हम अब हम शादी में दिल से शरीक होंगे और ये होगा, अब तुम आ गए तो ले लीजिए। वो कोई गैर तो था नहीं उनके लिए, ना कोई नबी था उनके लिए, वो आन के बैठ गए, दो मिनट के अंदर सब मामला, वो अपने खाना लाओ, शरबत लाओ, मिठाई लाओ, चाय लाओ, नाश्ता लाओ, किस्सा खत्म हो गया, भाई साहब राजी हो गए। ये मंजर आपने देखा है, है? देखिए मैंने बड़ी मेहनत से तस्वीर आपके सामने पेश की, और ये बिल्कुल जिंदगी की असली तस्वीर पेश की है मैंने, ये मंजर आपने देखा है, हो सकता है आप भी कभी उस टीम में गए हो जो भाई साहब को मना के ले जाती है, या आप ही में कोई भाई साहब टाइप बैठे हो, ये मंजर आपने बहरहाल
जो बुजुर्ग हैं, बच्चों की बात मैं नहीं करता, लेकिन जो बुजुर्ग हैं खानदान में शादियों ब्याहों के मौकों के ऊपर ये मंजर कभी कभी देखने में आता है, ये आम मंजर है। आपने कभी ये भी देखा कि दो भाइयों में झगड़ा था और इख्तिलाफ था और एक भाई का जवान लड़का मर गया और जिसका बेटा मरा हो भाई के यहां बैठा हो कि भाई साहब दो ही मिनट के लिए चले चलिए नमाजी में शरीक हो जाइए, अब वो अकड़ रहा हूं नहीं मैं तो नहीं जाऊंगा मैं तो कदम नहीं रखूंगा, और खानदान वाले रजामंद कर रहे हो और भाई हाथ जोड़ रहा हो जिसका बेटा मरा हो कि नहीं ना आप चले चलिए आपके बगैर मैयत नहीं उठाऊंगा। आपने कभी देखा? आप इससे क्या समझे? आप इससे क्या समझे? इससे आप क्या समझे हुजूर? इसका मतलब यह है कि खुशी के वाके में अजीज जबरदस्ती बुलाए जाते हैं, गमी की खाली इत्तिला दी जाती है, जिसका दिल चाहे आए जिसका दिल चाहे ना आए। खुशी में इन्विटेशन जाता है, गमी में इंफॉर्मेशन जाती है, इन्विटेशन नहीं जाता है। शादी में बुलावा आता है, मैयत में इत्तिला आती है। हज है खुशी का वाकया, नबी ज्यादा बचा है, पूरी उम्मत को बुलावा आया है। बुलावा आता है, बगैर बुलावे के नहीं जाता शादी में। गमी का ऐलान मस्जिद के लाउड स्पीकर से हो जाता है, फुला साहब का इंतकाल हो गया, मैयत इतने बजे उठेगी, जिससे ताल्लुकात है जाएगा, जिससे ताल्लुकात है नहीं जाएगा। शादी के वलीमे का ऐलान कभी मस्जिद के लाउड स्पीकर से नहीं होता। जिसके पास कार्ड आया है, बुलावा आया है, वो जाएगा। मस्जिद के लाउड स्पीकर से नहीं ऐलान होगा कि फुला क्या आज लड़के का वलीमा है, हजरत 8 बजे खाना खाने आ जाइएगा। ये कभी नहीं हो तो बदतमीजी मानी जाएगी। एक आदमी नहीं जाएगा इस ऐलान पर, वो हम उनके पुलाव के भूखे हैं। मालूम है हमेशा खुशी में बुलाया जाता है, गमी में इत्तिला जाती है। मुहर्रम वाजिब नहीं हो सकता अपनी नौइयत की वजह से, इसलिए कि यह गमी का वाकया है। नबी का बेटा बचा है, लिहाजा वाजिब का बुलावा भेज के पूरी मुस्लिम बिरादरी को बुलाया गया। 10वीं मुहर्रम को नबी का बेटा शहीद हुआ है, मुहर्रम का चांद निकल के इत्तिला देगा, जिसका दिल चाहे आए जिसका दिल चाहे ना आए। मगर एक बात सुनिए, मैंने जो मिसाल दी भाई साहब की,
उस मिसाल में यह है कि भाई राजी हो गए और आ गए। कभी ऐसा होता है कि इख्तिलाफात इतने गहरे होते हैं कि वो गए भी, उन्होंने माफी भी मांगी, अजीजों ने खुशामद भी की, मगर वो इतने बिगड़े हुए थे कि वो नहीं आए, और जाने वाले मायूस वापस होके चले आए। इसकी भी मिसालें हैं, ऐसे भी केसेस हैं कि कोशिश हुई मगर कामयाबी नहीं हुई, खलीजें इतनी गहरी थी और इख्तिलाफात इतने जबरदस्त थे कि वो नहीं पाटे जा सके। इन दोनों भाइयों में ताल्लुकात और बिगड़ जाएंगे और खराब हो जाएंगे, मेल के इम्कानात और घट जाएंगे, मगर हमेशा के लिए फना नहीं होंगे, हमेशा के लिए फना नहीं होंगे। लेकिन एक भाई का बेटा दफन हो गया और दूसरा भाई नहीं आया, तो अब महशर में भी इन दोनों भाइयों में मुलाकात होना मुश्किल है। अजीजान गिरामी, अगर हज में नहीं गए तो इम्कान बख्शिश कम हो जाएगा मगर फना नहीं होगा, लेकिन अगर मुहर्रम में नहीं आए तो महशर में भी मोहम्मद की सूरत न देखोगे। खुशनूद ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बुलंद तर सलवात। अज़ीज़ाने गिरामी, हर दिन चंद मिनट बढ़ जाते हैं, माज़रत ख़्वाह हूं, मगर मौजू समेटते समेटते टाइम थोड़ा बढ़ जाता है, कोई मसला नहीं। ये मुहर्रम हुसैन के घर का गम है, ये उन बेकसों के घर का गम है जिन्होंने हर एक की उसके गम वालम में मदद की। अजीजों, ये सैयदा के घर का गम है, मैं क्या अर्ज करूं, उससे कुछ मसाइब की लोग फरमाइश कर रहे हैं, मैं फरमाइश के हिसाब से एक एक दिन मसाइब पढ़ता रहूंगा। जब बाजार शहादत गर्म हुआ तो पहले दोस्तों ने अपनी कुर्बानियां पेश की, फिर रिश्तेदारों की बारी आई तो सबसे पहले औलाद अकील ने अपनी कुर्बानी पेश की, और जब औलाद अकील अपनी कुर्बानियां पेश कर चुकी तो औलाद जाफर ने अपनी कुर्बानियां पेश की। शहजादी ज़ैनब के लाडले जन्नत को सिधारे, और जब वो भी कुर्बानियां दे चुके